के मुसलमान सत्तावन इस्लामी ममालिक की तरफ देख रहे हैं एटम बम फौजें मिसाइल रिलेटेड टेक्नोलॉजी दौलतों से मालामाल इस्लामी ममालिक आज खामोश तमाशाई बने बैठे और जैसे अल्लाह के महबूब की रबुअत से पहले बच्चियों को जिंदा दर करते थे दौरे जाहलियत में आज पढ़े लिखे जाहिल इंसानियत के आलम को बुलंद करने के दावेदार वो आज खजा में मुसलमानों की नस्ल कुशी कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं क्यों मुसलमान बवाले खामोश हैं सुनो गैरतमंदो जिस घर का बाप खैरती होगा जो हलाल और हराम की तबीज जानेगा जिसको पता है कि मैं कब्र में जाऊंगा और रोजे मैशर के दिन अल्लाह मुझसे पूछेगा उस घर की इज्जत और नामूस की तरफ कोई फिर आंख को नहीं देख सकता ये आप सारे गूंगे खामोश तमाशाई चुप बैठे एक मर्द कलंदर मर्द मुजाहिद जिसके लिए सब एक हो गए हैं और मेरे खैरतमंदो ये आवाज बलोचिस्तान में भी जारी है बलोचिस्तान का बेटा सदाम भी मुस्तकबिल का मुराद है ये आवाज पंजाब में भी जारी है पंजाब का वो बेटा जिसने खुचरा वाला में खुरम दस्तगीर को तीस साल का वो जवान जिसने शिकस्त दी वो बेटा भी जाग गया है सिंह वो सिंध जो पाकिस्तान की बुनियाद है वहां के चाहे वो अर्बन और रूलर के पाकिस्तानी है वो मेरा सिंध भी और उसकी माँ और जवान और बुजुर्ग भी जागे मेरे पाकिस्तानियों के बल्टिस्तान और कश्मीर भी और पश्तून तो पहले सुन लो पश्तो में एक शेर सुना रहा हूं रिजेक्टेड लॉट सुन लो इशारों पे तिकनी नाच नाचने वालों सुन लो मेरा रहमान बाबा हैं है राशि वार खताशी समा हमजा तरसो ब समा वो कहते हैं कि जब बारी आती है तो मैं उसको यूटिलाइज नहीं करता मैं कब तक और कब तक ये गलती करता रहूंगा अब सुन लो अब पश्तूनों ने ऐद किया है गलती की गुंजाइश नहीं गलती की गुंजाइश नहीं ये उन्नीस सौ इकहत्तर का पाकिस्तान नहीं है ये दो हजार चौबीस का पाकिस्तान ये दो पाकिस्तान है जो अपना हक चिंदा जानते हैं हम हर मुकाबला करेंगे पाकिस्तान और इमरान खान पर <laughs> कोई सौदेबाजी नहीं करेंगे <tok> <ngay complete> <shops> <twin> तो, तासु मेरे पाकिस्तानियों पाकिस्तानियोंरतमंदो आज अल्लाह गवाह ग और ये बात मैं हर जगह कोर्ट करता हूँ अपने आप को ये एहसास दिलाने के लिए जो शायद खटकने की अभी हमने वफाक ने चीफ सेक्रेटरी और नया आई जी नहीं दिया वो मां जो चौरासी पचासी साल की दो माये एक अली मोहम्मद खान की माँ जो अडियाला जेल में और एक इस आफ्ताब आलम की माँ जिससे मुझे कहा बेटा अस्सी दफा ये मेरे घर पे घुसे हैं। तो सुन लो आज बड़ी क्लियर बात है हम इनशाला हक और सच के लिए खड़े हैं हम किसी किस्म की मुल्क के अंदर बदामी नहीं चाहते हम इतारों की सबकी इज्जत करते हैं हम सबको ये बावर कराना चाहते हैं कि जितना पाकिस्तान उनका है उतना ही मेरे आम पाकिस्तानी का ये पाकिस्तान है ये किसी के बाप की निराश नहीं है कि घर बैठे फैसले करो कर बैठे फैसले मंजूर, बंद कबरों में रिजेक्टेड लॉट को बुला के आप जो सौदे करो खुदा का खौफ करो और आज ये जो उम्मत की बात की और फिर स्क्वाड का ये सबूत, खुदा का आफ्ताब आलम मुझे भी ये तो नहीं थी ताज शमला विचा तकड़ा गया से अल्लाह म खड़ा हो अल्लाह शमला विचा ता आपका ये आफ्ताब आलम आपका मुकदमा नहीं इमरान खान का मुकदमा नहीं पाकिस्तान अंदर के अंदर आवाम के जरिए मुंत नुमाइंदों और पार्लियामान का मुकदमा लड़ रहा है इसको इमरान खान ने और पाकिस्तानी कौम और कोहाट ने चुना है इसके लिए तालियां बजाएं ताकि कौमों को पता चल जाए मैं एक मरते मुजाहिद अंदर है मैं दो दफा मिला हूँ उनसे और मैं आज अपने लीडरशिप से भी कहूंगा हमारे अयूब साहब से बैरिस्टर गौहर साहब से शिबली फराज साहब से क्या वजह है कि सेनेट में मेरे कोहाट के एक सपूत का नाम आया वो नाम किसने निकाला मैं खाफ से ना ख्वाब और ना खौफ हम पार्टी के अंदर भी सबको मैसेज दे रहे हैं ये आवाम तैयार बैठी है हम मैं अभी तक खामोश हूं मुझे फटने पे मजबूर मत करे ये तुम्हारे पाप की पार्टी, पार्टी, पार्टी नहीं है ये ये किसी के पाप की पार्टी, पार्टी नहीं है जिन्होंने कुर्बानियां दी जिनकी दो बहनों की बेजतियां हुई और तुम अकेले बैठ के फैसले करोगे मैंने पार्लियामान के अंदर भी कहा था और आज बिलचार कह रहा हूँ उस रब रबाल की कसम इसने कहा कि मैं खटक नहीं हूँ मैं कहता हूँ मैं कुहाट और पाकिस्तान का सपूत नहीं हूँ जो खैन के खिलाफ जाएगा मैं उसके रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट हूंगा इन शेष क्या चल रहा है सियासत करो हमें सियासत नहीं करनी हमने पाकिस्तान का मुस्तबिल सोचना है इमरान खान और पाकिस्तान नाजमो मलजूम है और वो लोग जो पे बैठे हैं पीटीआई के अंदर आप सुन लो ये पार्टी हमारी मुकाबला नहीं कर सकती देना ये रिजेक्टेड लॉट है इनको पाकिस्तानी कौम ने रिजेक्ट कर दिया अभी हमारे अंदर कुछ आस्तीन के सांप मुनाफे मुनाफिक अंदर बैठे हैं मैं खुल के बात करने वाला हूँ मैं किसी मुकाश से नहीं डरता मैं अल्लाह से डरता हूँ हमारे यू भाई आपके घर में आया मैं आज अली अमीन खान से भी कह रहा हूं मैं आज पीटीआई की लीडरशिप को कह रहा हूँ कि आज मेरी फाइनल आपके लिए मैसेज है वर्कर को उठाए लॉयलिस्ट को उठाए वो जो पार्टी की बुनियाद है ऊपर पैराशूट है जिन्होंने खाट के कमर में चुने घोपे आप फिर उनको गले लगा रहे हैं हम उनको गले लगाने नहीं देंगे हम उनको गले लगाने नहीं देंगे समील्ला से कलीबुल्ला कलीबुल्लह से समील्ला आपस में बांट रहे ये बंटवारा नहीं चलेगा आखिर में ईद के चौथे या पांचवें दिन इन शाह में पहल आजीम शान जलसा खान के लिए जिसमें खान की बहनें पीटीआई की लीडरशिप शामिल होगी कोहाट हमने खान की आजादी के लिए उस जलसे को ऐसे कामयाब बनाना है कि अब लागया इंटरनेशनल मीडिया भी कहे कि इमरान खान की आजादी के लिए कोहाट रीजन और इस धरतीबाग कोहाट ले जो इमरान खान का किला है क्या आप इसके लिए तैयार हो सारे हाथ उठाए क्या इमरान खान के लिए आप हर किस्म कुर्बानी के लिए तैयार है तो आपने पिछली दफा नौ मई को लोग प्लांटेड थे लोग इश्तियाल दे रहे थे ये मुल्क में रह इसकी हर चीज मेरी और आपकी है हमने मुश्तेल नहीं होना हमने कानून और आईन के दायरे में अपना हक लेना है हम हर मैदान में पार्लियामान में रोडों पे अदालतों में हम मुकाबला कर रहे और करते रहेंगे और याद रखे इमरान खान के अल्फाज मुझे इमरान भाई ने कहा कि तुम क्यों चुप करे हो चालीस मिनट से क्यों खामोश हो शेर अफजल ने कहा कि खान साहब भी आपके लिए परेशान है और मेरे भाई हो इकहत्तर साल का वो शख्स करवट लेता भी तो दीवार से दीवार के साथ उसका कंधा लगता है वो शख्स जिसने अपना सब कुछ आपके लिए कुर्बान किया है वो आपसे कुछ नहीं मानता वो कोई डील के लिए तैयार नहीं वो अपने केसेस माफ कराने के लिए भी तैयार नहीं वो कहता है कि मेरे यकीन अल्लाह से मैं मुकाबला